क्या आप जानते हैं, अंतरिक्ष में एक रहस्यमयी हमिंग आवाज गूंजती रहती है, जिसका असली स्रोत आज तक कोई नहीं जान पाया। नासा के वॉयेजर एक यान ने ये आवाज इंटरस्टेलर स्पेस में रिकॉर्ड की थी, एक हल्की सी गूंज जो लगातार सुनाई देती है। वैज्ञानिकों का कहना है कि ये प्लाज्मा वेव्स यानी अंतरिक्ष की गैस और एनर्जी की तरंगें हो सकती हैं, लेकिन असली वजह अब तक रहस्य है। तो हो सकता है अंतरिक्ष सिर्फ शांत नहीं, बल्कि एक अनदेखी धुन से भरा हुआ है। और ऐसे ही रहस्यों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।